दोस्तों आज की इस वीडियो में हम एक गेम पर बात करने वाले हैं। वैसे तो आज है भी संडे और कुछ अच्छा ही होना चाहिए था, ठीक है। तो आज एक गेम के साथ आ गए क्योंकि हमारी ब्लाइंड कम्युनिटी में काफ़ी लोग गेम के लिए इंटरेस्ट रखते हैं और खेलना भी चाहते हैं गेम को। तो इसको किस तरह से खेलना है, ये एक नया गेम है। बहुत कम लोग 99% लोग इसके बारे में नहीं जानते और कुछ लोग जानते भी हैं। जो जानते हैं स्किप कर सकते हैं, जो नहीं जानते वीडियो में एंड तक बनेगा। चैनल पर नए सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ऐसे यूजफुल वीडियो इस चैनल पर आती रहती है। टेक असिस्टेंट फॉर ब्लाइंड एप्लीकेशन लॉन्च हो चुका है, जो कि हमारी ब्लाइंड कम्युनिटी में सबसे ज़्यादा वर्ल्ड नंबर पर है। टेक असिस्टेंट फॉर ब्लाइंड फाउंडेशन। तो उस एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड करिएगा। अगर आप लोगों को चाहिए तो आप हमारे व्हाट्सएप चैनल पर भी आपको मिल जाएगा। व्हाट्सएप चैनल अबाउट पेज में अवेलेबल है, आप वहाँ से जाके हमारे व्हाट्सएप चैनल से भी टेक असिस्टेंट फॉर ब्लाइंड का एप्लीकेशन का लिंक भी उठा सकते हैं, ठीक है। तो और ये गेम का लिंक भी आपको जो है तो हमारे व्हाट्सएप चैनल पर मिल जाएगा, ठीक है। तो टेक असिस्टेंट फॉर ब्लाइंड को डाउनलोड करना मत भूलो और उसके फीचर यूज़ करना भी मत भूलो। तो दोस्तों वैसे मैंने आप लोगों को बता ही दिया हूँ। टेक असिस्टेंट फॉर ब्लाइंड को आपको डाउनलोड करना है, उसमें सारे फीचर को यूज़ करना है 127 text stop button, 129 text box, system move, camera, और सारे फीचर का उसका यूज़ करना है। उसमें क्या-क्या फीचर है, 4 टैब्स मिलते हैं आपको। होम टैब, एक्टिविटी होम टैब और जो है तो आर्टिकल्स टैब, शॉप टैब, मोर टैब, ठीक है। मोर टैब में सारे टेक असिस्टेंट फॉर ब्लाइंड की जॉइनर्स होती है, ठीक है। और सबसे पहले होम पेज पे आपको new notification from WhatsApp checking for new messages, wait for mini app, इमेज ओसीआर है, पीडीएफ ओसीआर है, टेक असिस्टेंट एआई है, काफ़ी रिस्पॉन्स अच्छा देता है वो, ठीक है। तो उन चीज़ों को डाउनलोड करना आप बिल्कुल मत भूलो और उनका यूज़ करिए, ठीक है। और हाँ, इस गेम किस तरह से खेलना है आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को पूरा गाइड करने वाला हूँ। व्हाट्सएप ग्रुप अबाउट पेज में अवेलेबल है, आप वहाँ से जाके व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। टेक्स्ट ट्रांसलेटर, टेक्स्ट इनक्रिप्टर, टेक्स्ट डिक्रिप्टर, टेक असिस्टेंट फॉर ब्लाइंड में टॉकिंग कैलकुलेटर, ये सारे फीचर है, इसका यूज़ करो। इसमें और भी फीचर आने वाले हैं, इसको टाइम टू टाइम अपडेट करते रहना। बेटा वर्जन में ज्वाइन होना चाहते हो, बेटा वर्जन भी ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। तो टेक असिस्टेंट फॉर ब्लाइंड एप्लीकेशन को जो है तो डाउनलोड करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ठीक है। तो मैं अपने अपने फ़ोन में गेम ओपन करूँगा और गेम हम खेलेंगे। इस गेम का नाम है ब्लाइंड क्रिकेट ब्लैक, ठीक है। अब हम गेम खेलेंगे हमारे home फ़ोन में। button, page 1 of 5, हम overview button, रिसेंट टैब में से ले लेंगे, ठीक है। messages drop down menu, blind cricket black drop down menu, blind cricket black 2 of 12, blind cricket black 2 of 12, ब्लैंड blind cricket black, क्रिकेट ब्लैक हमने Tap ओपन to किया यहाँ पे। start. ये बोल Double रहा है tap for high score. टैप Tap टू to start. स्टार्ट, डबल Double टैप tap फॉर for हाई high स्कोर, score. ठीक है। अब Tap मैं to डबल टैप start. करूँगा तो मेरा हाई Double स्कोर tap बताएगा। for मैंने high आखिरी score. टाइम में कितने रन Tap बनाए to हैं इस start. गेम को खेल के, Double देखिए। tap for high देखना score. Tap to start. Double tap for high score. Tap to start. मैं Double tap जो है for तो high सस्पेंड score. करता हूँ और Tap जी to प्लस यूज़ start. कर रहे हैं अभी इसलिए। Double tap for browse by high the suspended, score. Your high score is 1-8 runs. देखिए Tap to इसने start. हाई स्कोर बता Double दिया tap for 1-8 high रन। score. और ये आपको Tap to अभी start. जो गेम स्टार्ट Double होने के tap बाद ये for आपको high score. बताएगा कि Tap to start. ये गेम की Double साउंड tap कब for आएगी high और आपको score. कब बॉल मारना है, ठीक है। Tap मैं to टच start. करता हूँ। 0 run. 0 रन दिख गया, Ball missed. बॉल 0 मिस हो गया। run. 1 run. 1 रन, हम इसको जल्दी जल्दी खेल के खत्म करते हैं। 1 run. 1 रन, Ball missed. बॉल मिस हो 0 गया, run. मार दिया हमने। 6 रन हो 2 गए, runs. 2 रन है, ये भी मार दिया। 2 runs. 2 रन है ये भी 1 मार दिया हमने। run. 6 runs. Plus 6 extra रन, balls. Ball missed. बॉल मिस हो 0 गया, run. ये भी मार दिया हमने। 2 कुछ बॉल मिस हो runs. जाते। 1 5 runs. 1 5 रन, Tap to start. हमने 15 रन Double बनाए tap हैं। for high score. अब जब भी Tap आपको to ये टक start. टक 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 Double टक tap for ऐसी high साउंड अगर score. आपको आए तब आपको Tap to बॉल मारना है। start. तो और Double कैसा tap मारना है for मैं high बताता हूँ। score. Tap 2 to मिनट, start. थोड़ी देर Double आपको tap for रुकना है high और score. फिर उसके बाद मारना है, Tap जैसे to कि देखिए start. ये मार दिया मैंने थोड़ी देर बाद रुक कर। 3 runs. 3 रन, Ball missed. बॉल मिस हो गया। 0 मैंने थोड़ा जल्दी run. मार दिया तो थोड़ा लेट मारना था। ये देखिए 1 दिया। run. अब देखो अब बॉल मिस नहीं होंगी मेरी। 6 runs. Plus extra balls. 1 run. देखिए इस तरह से आप खेल सकते हो। 4 runs.
2 runs. Ball missed. बॉल मिस हो 0 गया। run. 2 runs. 1 run. देखिए मार दिया हमने ये भी बॉल। 1 इस तरह से run. आप मजे से खेल सकते हो, काफी इंटरेस्टिंग गेम है गाइस ये। 2 runs. You made 2 3 runs. Tap to आखिरी start. में हमने हमारा Double tap for 23, high score. Back button. Back pressed. Press back again to quit. ठीक Tap है। to start. Back button. Goodbye. System move screen. Portrait. System move screen. देखिए तो इस तरह से कुछ ये था, Browse by touch resumed. ठीक है। तो इस तरह से इसका ये फीचर था, ये गेम था और इसमें मज़ा भी बहुत आता है। ये क्रिकेट गेम है, बहुत इंटरेस्टिंग है। तो आप लोग इसका यूज़ कर सकते हो, इसको टाइम टू टाइम खेल सकते हो और उम्मीद है कि आपको System वीडियो Google पसंद search आया button. होगा। Google app button. मैं Voice search. हूं Camera search. कामरान Clock. और Sunday, गाइस May 25th. 11:43. ये गेम Camera. काफ़ी Meta Maniac. इंटरेस्टिंग है Meta और AI. इसका Meta यूज़ AI. करना Camera. आप लोगों को The App Store. ज़रूर यूज़ Albums. करना है, ठीक है। Play Store. Folder Google. आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि Apps. इसका आप यूज़ करें, ठीक है। Miss all apps. मैं Blind थोड़ी cricket देर black. अपने Be my eyes. मैं अपने Home फ़ोन button. में The dog स्क्रीन phone. रिकॉर्डर ऑफ करूँगा। Dial selected. Button. Select button. All selected. Phone. Call. Up. Call log B. Ans using 302,000. Recording screen. तो गाइज़ ये था आज का इस वीडियो और इस वीडियो में आपको कैसा लगा नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना और उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होंगी। और आज की इस वीडियो में बस इतना ही। On. इतनी देर On. में आप Written सभी microphone. का Right button. बहुत शुक्रिया। Pause button. 6:37 text. Stop button. आप सभी का बहुत-बहुत शुक्रिया। मैं हूँ कामरान, मिलता हूँ कोई और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। सो थैंक यू।